बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम मेरे दोस्त फार्मर कैसे हैं। मैं आपका दोस्त डॉक्टर शुएब और आज की वीडियो लेके आऊँ अपने किसान दोस्त भाइयों के लिए जानवरों के बारे में कि जो जानवर कोई कीड़ा कोई ऐसी चीज़ खा लेते हैं जिससे जानवर के जिस्म पे इन्फेक्शन हो जाता है, स्वेलिंग हो जाती है, सोजश हो जाती है, जैसे कि आँखों पे मुंह पे बहुत ज़्यादा स्वेलिंग हो जाती है। इसकी वजूहत क्या होती हैं? बाद औक़ात हम देखने में आता है कि जानवर के पूरे जिस्म पे स्वेलिंग हो जाती है। ये किन किन वजूहात की बिना पे होता है और इसका ट्रीटमेंट क्या है। जैसे ये वीडियो भी मैंने चलाई है, साथ इस वीडियो में देख सकते हैं कि जानवर के पूरे मुंह पे स्वेलिंग है। जब हमें फील्ड से कॉल आई है तो पता चला है कि जानवर की आंखें ख़राब हो गई हैं, उसकी आंखों पे सोजिश है। लेकिन जब फील्ड में जाके हमने देखा है तो पता चला है कि इसकी आंखों पे स्वेलिंग नहीं है, इसके पूरे मुंह पे स्वेलिंग है। और हो सकता है कि इसने या तो कोई ऐसी मेडिसिन यूज़ हुई है या फिर इसने कोई चीज़ ऐसी खा ली है या इसको खिला दी है जो जानवर को रास नहीं आई, रिएक्शन कर गया और जानवर के जिस्म पे स्वेलिंग होना स्टार्ट हो जाती है। जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों पे होती है, जैसे कि इस जानवर के मुंह के और आगे वाली टांगों पे स्वेलिंग महसूस हो रही थी। जब हमने इसकी हिस्ट्री ली है तो हमें पता चला कि बोर्ड के नीचे इसने एक कीड़ा जो है ना मरा हुआ इसके जिस्म के साथ चिपका है। तो हो सकता है कि इसने उसको मुंह में डाल लिया है, चबाया है या क्या किया है, तो जिसकी वजह से उसका इन्फेक्शन हुआ है और जानवर के मुंह पे स्वेलिंग होना स्टार्ट हो गई थी। इसका ट्रीटमेंट हमने क्या किया है, कोई भी जानवर जिसके सारे जिस्म पे स्वेलिंग हो, जिस्म के किसी भी हिस्से पे स्वेलिंग हो जाए, मेडिसिन का किसी का रिएक्शन हो जाए या वैसे कोई इन्फेक्शन हो जाए, कोई मक्खी वगैरह लड़ने से, माख या कोई जहरीली चीज़ खा लेने से या लड़ जाने से जो इन्फेक्शन होते हैं, उसका हमने क्या ट्रीटमेंट करना है आज की वीडियो में हम अपने दोस्तों को बताएंगे। और इसके पहले हमारे दोस्त जो हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि जो डेली बेस पे हम वीडियोस लेके आते हैं वो अपने तमाम दोस्तों तक पहुंचती रहें। इसके साथ ही हम आगाज़ करते हैं आज की वीडियो का। जैसे कि ये मैं वीडियो साथ दिखा रहा हूँ कि जानवरों में जो स्वेलिंग होती है, जानवर के इस मुँह, जो जानवर मैं दिखा रहा हूँ इसके मुँह पे और आँखों पे स्वेलिंग है और इसका जो इन्फेक्शन है वो मेरे ख्याल में कोई जहरीली चीज़ खा लेने से हुआ है या कोई चीज़ कह लें कि काट के चली गई है। तो इसका हमने बड़ा सिंपल ट्रीटमेंट किया है। जो ये ट्रीटमेंट मैं आपको बता रहा हूँ, ये ट्रीटमेंट तकरीबन 100% हर उस जानवर को कर सकते हैं जो जानवर के किसी भी हिस्से पे स्वेलिंग हो जाए, इन्फेक्शन हो जाए उसके लिए। इसमें हमने क्या किया, सबसे पहले हमने जानवर को लगाया एट्रोपिन। एट्रोपिन बड़ा जानवर हो तो हम उसको 25 से 30 ml लगा देते हैं। इसको हमने पहले लगाया 18 ml एट्रोपिन और उसके बाद हमने इसको एवल 12 ml लेके पेनिस्टन इंजेक्शन जो है उसमें डाल के मिक्स करके जानवर को लगाया है, आयम किया है। पेनिस्टन के अलावा हम बायोपेन 5 ग्राम का इंजेक्शन किसी भी कंपनी का जो है वो यूज़ कर सकते हैं। सेम इसी तरीके से हमने पेनिस्टन इंजेक्शन लगाया है और उसके बाद हमने अच्छा पेन किलर यूज़ किया है। पेन किलर में हम 2 इंजेक्शन यूज़ कर सकते हैं। सिंपल हम मिलोक्सीकेम किसी भी कंपनी का यूज़ कर सकते हैं या फिर हम लॉक्सन यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद हमने दोबारा से 15 ml एट्रोपिन रिपीट कर दिया, दोबारा से फिर से। टोटल एट्रोपिन हमने 25 से 30 ml यूज़ करना था। पहले हमने लगाया 18, उसके बाद एंड पे लगाया 15 और इसके दरमियान में हमने एक पेन किलर इंजेक्शन यूज़ किया, साथ एंटीबायोटिक किया। एवल जो है वो पेंसिल में डाल के, क्योंकि एवल भी जो है वो एंटी एलर्जिक होता है, जानवर को जो एलर्जी का मसला होता है, जानवर के स्वेलिंग होती है वो जल्दी ख़त्म कर देता है। और साथ इसके हमने जानवर को डाई गैस सिरप पिलाया। डाई गैस के अलावा डाइजेस्टर सिरप भी पिला सकते हैं, कालकुरेक्स भी पिला सकते हैं, क्योंकि जानवर खा पी नहीं रहा था, मुँह पर स्वेलिंग थी। तो ये पिलाने का मकसद ये था कि जानवर जो है वो जानवर के जो मैदा है वो एक्टिव हो सके। अगर जानवर के चीज़ खाली है उसकी वजह से जो इन्फेक्शन और सोजिश है तो वो हजम हो जाए और जानवर के मैदे से खारिज हो जाए गोबर के रास्ते से, तो और जानवर को इसके साथ भूख लगना स्टार्ट हो जाए। ये देने का मकसद ये था। तो इसके अलावा जो है हम सिंपल उसको देसी तोड़ के भी कर सकते हैं, लेकिन ऐसे केस में जहाँ पे जानवरों के जिस्म पे आंखों पे स्वेलिंग हो जाए या इन्फेक्शन हो जाए किसी किस्म का, तो उसके लिए हम जो ट्रीटमेंट करते हैं वो बड़ा सिंपल यही है और यही 100% रिजल्ट है इसके। यही हम रिपीट करते हैं जानवर को 1 से 2 दिन, 1 दिन करने से ही जानवर ठीक हो जाता है। अगर ज़्यादा कंडीशन ख़राब हो तो हम इसको 2 दिन के लिए भी रिपीट कर देते हैं। इसके
अलावा जो है जानवर को कोशिश करनी चाहिए कि बचाव के लिए हम इसको किसी ऐसी जगह पे बांधें जहाँ पे ऐसे कीड़ा जात ना हो, या जानवर सेव हो, कोई जहरीले कीड़े सांप या कोई ऐसी चीज़ें वहाँ पे अवेलेबल ना हो कि जानवर उसको मुंह मार ले, या वो कीड़े जात जानवरों को काट लें और हमारा जानवर इन्फेक्शन में चला जाए। और इसके अलावा जो हम चारा जानवर को डालते हैं उस पर भी कोशिश करनी चाहिए कि हम वो चारा डालें जो जानवर खुशी से खाए, ना कि वो डाले जिसमें सुंडी कीड़ा कोई चीज़ हो और जानवर को वो इन्फेक्शन करे और जानवर तंगी में चला जाए। अगर इसका बर वक्त ट्रीटमेंट ना किया जाए तो जानवर की 5 से 10% डेथ भी हो जाती है। अगर किसी ऐसी जगह पे इन्फेक्शन हो जाए जहाँ पे सोजिश होने की वजह से जानवर की सांस रुक सकती है और जानवर डेड हो सकता है। ये थी आज की हमारी सिंपल सी वीडियो जानवरों के इन्फेक्शन के बारे में, सोजिश के बारे में। इसके साथ ही हमें तमाम हमारे दोस्त इजाज़त दें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें जिन दोस्तों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, क्योंकि हम डेली बेस पे नई से नई वीडियोज़ लेके आते हैं अपने दोस्तों के लिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात हमारे दोस्तों को पहुँचती से रहे और ताकि जो जानवरों को महफूज रख सकें, उनको बचा सकें। कई दफ़ा ऐसा होता है कि जानवरों को ऐसा मसला बन जाता है लेकिन डॉक्टर अवेलेबल नहीं होता, तो हमारा मकसद ऐसी वीडियोज़ बनाना है कि हम अपने जानवर को फौरी तौर पे कोई थोड़ा बहुत अमल करके उसको बचा सकें और कंट्रोल कर सकें बीमारी को डॉक्टर के आने तक। इसके साथ ही मैं आप इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।